नमस्कार मित्रों, हमारे चैनल पर आपका स्वागत है। आज हम लोग जॉन डियर 504D पावर प्रो ट्रैक्टर के बारे में जानकारी लेंगे। ये जो ट्रैक्टर है 2100 आरपीएम के साथ 3 सिलेंडर वाला इंजन इसमें लगा हुआ है और पावर देता है आपको 46 HP। एयर फिल्टर जो है इसमें डुअल एलिमेंट के साथ आता है और ड्राई टाइप में मिलेगा। अधिक क्लीनिंग के लिए डुअल एलिमेंट। ट्रांसमिशन क्लच सिंगल और डबल 2 क्लच का ऑप्शन है इसमें और गियरों की संख्या है 8 फॉरवर्ड और 4 रिवर्स। ऑयल इमर्स्ड डिस्क लगे हुए इसमें। हाइड्रोलिक 1600 kg पर फीट इसकी लिफ्टिंग कैपेसिटी है। पावर स्टीयरिंग इसकी एक स्टैंडर्ड फीचर है। PTO 540 आरपीएम आपको मिलेगा 2100 आरपीएम पर और 1600 आरपीएम पर भी 540 का आपको ऑप्शन मिलेगा। फ्यूल टैंक कैपेसिटी है इसकी 60 लीटर। इसकी कीमत है जो इंटरनेट पे निर्भर मिली है 6,33,000 से आगे है और आपको टोल फ्री नंबर पर आप कांटेक्ट करके प्राइस पता लगा सकते हैं। एग्जैक्ट प्राइस वहाँ से आप पता लगा सकते हैं। वीडियो पर बने रहने के लिए धन्यवाद।